एक लड़की है वो एक बर्थडे गर्ल है। मैंने आपको होम टूर की वीडियो में बताया था कि कहाँ से हम गाँव में जाने वाले हैं और किसी का बर्थडे है, वो मेरी मामा की लड़की लगती है। ये रही और ये रही बर्थडे गर्ल और हम अभी गाइस गिफ्ट अनबॉक्स करने वाले हैं। बर्थडे गर्ल को गिफ्ट मिला तो हम बॉक्स तो करना पड़ेगा। और ये रहा क्यूटेस्ट बाबा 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 बर्थडे गर्ल का भाई, कितना क्यूट है ना। हेलो कर दो, हाय देखो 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 ना तो गाइस हाय कर दो, हाय हाय। मेरा मुंह नहीं आना चाहिए। ये करता ही वीडियो बन के और देखो ये देखो और एक उनकी वो है क्या उनकी बेस्ट फ्रेंड है ये आप पिक कलर वाले शर्ट आदमी दिखा को पूरा हम इसके और इधर देखो इधर और इधर हाँ यार ये बेंगोली है तो बेंगोली में साला साला जा एले ये दूसरे अरे खोल दो यार। जाओ यार आप देख ही सकते हो फिर से अभी हम ऊपर जा रहे हैं हम। गिफ्ट अनबॉक्सिंग। सो गाइस हमारा दो गिफ्ट अनबॉक्स हो चुका है गाइस। ऑरेंज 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 हाँ देखते हैं क्या आप एक्साइटेड हो। ये खोल इस बॉक्स को भी खोल। इसमें फ्लावर गाइस रख सकते हैं। देख लो वो कितना मस्त लग रहा है। देखो ये फ्लावर है, ये खड़ी है नीचे खड़ी है। बहन दो गिफ्ट दिखाते हैं जो खोला था हमने, अनबॉक्सिंग किया था। दो गिफ्ट और एक हमने और दो किया था। जो पहला बॉक्स दिखा, इसमें पहले बॉक्स में चॉकलेट ये देखो हमें मिली कि लंच हमें मिली हाय कर दो हाय। और हमें दूसरी बॉक्स में मिली है लाइक क्यूट सा हम बोलेंगे नहीं क्योंकि ये बहुत ही बेकार है क्योंकि और देखो शिप करा हुआ है ना खेलबे बोले ओरा इसके अंदर का बोलते गड़ में खेलते पारबी कोठी जाबी गड़ इसके अंदर का था इसके हां हम गड़ में पहुंचबा ओरा तुम जाओ ये देखो इसके अंदर ऐसा है पर ये बात और टिफिन बॉक्स है। पर ये गंदी बात ये है कि इसका कलर पिंक है। हां अब ये वाला बॉक्स वाला कितना बोलोगे ये तो वो है क्या कहते हैं स्टडी टेबल।
अरे जल्दी रखना थी वो और ओए खाई तुमको अबे ये वाला ओ ये किसको खिला दूं ये वाला ओए इसको खिला दूं क्या इसको खिला दूं क्या मैंने खा लिया क्या ये खा रहा है अबे छोड़ मत फिर इसके पेट में डाल ओए ओए जा ले चलो खराब क्या निकलेगा आपको क्या लग रहा है ओ पोलो का सबसे बढ़िया गलती होगी और अगर कुछ करना होगा और क्या और एक बस हम अभी बहुत सारी गिफ्ट है पर अभी लास्ट गिफ्ट गाइस बताओ क्या ठीक है चलो हम बता देते चलो देखते नेक्स्ट वो इसके बाद मेरा अब भाड़ दे सीधा इतना अच्छा गिफ्ट दिया है क्या इसका भी ओ भाई यार जिसका बर्थडे है उसके लिए कुछ नहीं दे रहा उसके लिए कुछ नहीं दिया उसकी मम्मी के लिए बाउल मिला है कांच का बाउल दिखाना वाला हाँ ये वाला इसमें कैडबरी का वो डब्बा होगा हम और एक गिफ्ट ओपन करेंगे तो मैं भी लेकर आना लास्ट गिफ्ट था ना ये लास्ट गिफ्ट था ना दिखाना दीदी दीदी इसको निकालो निकाल बाबा भेगे जावे ये मेरे खाते भी ऐसा चाहिए था मेरे को नहीं मिला बर्थडे में मेरे को कलर बहुत पसंद है बर्थडे में मुझे बाउल ही मिला है मुझे इस तरह का चाहिए था ये लास्ट गिफ्ट है ये लास्ट गिफ्ट है ना ये किसका अब इसका मुझे नाम है तुषार कांति इसमें फाइनली नाम लिखा हुआ है इसका नाम लिखा हुआ है तो गाइस अब हम इसको खोलने वाले हैं तो एक हमें भी दे दो अब अगर इसका कलर ब्लू है आपको ब्लू है करना पड़ेगा लाइक सब्सक्राइब हाँ अब लाइक सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा गाइस वाओ गाइस कितना सुंदर लंच बॉक्स है ये भी नहीं चाहिए इसके बदले में क्यों लग सकता है और इसका अब इसके 2 फ्लोर है ओ भाई रोज को छक्कन को खोलना पड़ेगा इधर को रोटी फोड़नी मैक्रोनी पास्ता कुछ भी आप ले सकते हैं ये लास्ट वाला है इसमें भी कुछ रख सकते हो आप सब्जी का ये बेस्ट तो ऑफिस वालों के लिए होता है तो गाइस अभी तक ना हमारा इतना ही तो बाय बाय और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करना शेयर तो बिल्कुल करना और बेल आइकन को दबा देना बाय बाय।